अब आपको काविया फेंकने की ज़रूरत नहीं और ना ही न्यू काविया लेने की ज़रूरत। मैं आपको ऐसा ग्रुप बताऊंगा जिस पर आप अमल करके अपना पुराना काविया को न्यू से बेहतर बना लेंगे। अब आपका बच्चा बच्चा बहुत आसान तरीके से टांका लगा सकेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली फ्रेंड, क्या हाल है तमाम दोस्त? कैसे हैं? मैं हूं आपका दोस्त आसिफ सैन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आसिफ इलेक्ट्रिकल। फ्रेंड, अगर आपका काविया टांका नहीं लगा रहा, शोल्डर नहीं उठा रहा, तो मैं आपको ऐसे ट्रिक बताऊंगा जिस पर आप अमल करके अपने काविया से बहुत अच्छा जो है वो रिज़ल्ट हासिल कर सकते हैं टांके लगाने का। फ्रेंड, अक्सर देखा गया है कि हम कोई भी प्लास्टिक का काम करते हैं, बोतल में सुराख करते हैं या कोई भी प्लास्टिक जोड़ते हैं, तो हम अपना काविया साफ़ सही तरीके से नहीं करते हैं। उसकी मिड पर जो प्लास्टिक लगी होती है और हम इसी तरह काविया से काम लेना शुरू कर देते हैं, तो फिर हमारा काविया जो है वो सही तरीके से वर्क नहीं करता, वो शोल्डर नहीं उठाता और टाँका सही तरीके से नहीं लगा सकता। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले हमें अपने काविया की मिड जो है वो साफ़ करनी चाहिए, किसी भी रेगमाल की मदद से या आपके पास रेती है तो उसकी मदद से। ये देखिए, आपके सामने एक सोल्डिंग आयरन मौजूद है और उसकी मिड पे देखिए कितना ज़्यादा प्लास्टिक लगा हुआ है। जब प्लास्टिक लगा होगा तो वो काम नहीं करेगी सही तरीके से। तो आपने कोई भी रेगमल का पीस ले लेना है और जिस तरह मैं साफ़ कर रहा हूँ, इस तरह आपने इसकी मिड अच्छी तरीके से साफ़ करनी है। अगर आपके पास रेगमल नहीं है तो आपने रेती ले लेनी है जो लोहे को रगड़ने वाली होती है। आपने इस तरह साफ़ करनी है जिस तरह मैं वीडियो में घुमा घुमा कर साफ़ कर रहा हूँ तमाम एंगल से मिड को। आपने इस तरह इसकी मिड साफ़ कर लेनी है। अगर आपकी मिड साफ़ है, फिर भी आपका जो काविया सही तरीके से टाँका नहीं लगा रहा, शोल्डर नहीं उठा रहा, तो फिर आपने इसकी मिड की सेटिंग करनी है। अक्सर कई जगह पे देखने को मिलता है कि दोस्त काविया भी अच्छा वाला लेते हैं और मिड भी अच्छी वाली, मगर जो है उनका काविया सही तरीके से काम नहीं करता, इसलिए कि उन्होंने मिड बहुत ज़्यादा बाहर निकाली होती है। अगर आप मिड को इतना ज़्यादा बाहर निकालेंगे तो मिड जो है वो सही तरीके से गर्म नहीं होगी और जब मिड गर्म सही तरीके से नहीं होगी तो फिर आपका यकीनन टाँका भी सही नहीं लगेगा और शोल्डर भी साथ नहीं लगेगा। तो अगर आप मिड को इतना ज़्यादा बाहर निकालेंगे तो मिड सही तरीके से काम नहीं करेगी। आपने कम से कम जो है वो आधा इंच और ज़्यादा से ज़्यादा 1 इंच जो है मिड को बाहर निकालना है, तो आपकी मिड जो है बहुत अच्छा काम करेगी, टाँका भी सही लगेगा और शोल्डर भी सही पकड़ेगी। अब मैं आपको 2 जो है गुर की बातें बताने लगा हूँ। अगर आप काविया ज़्यादा देर इस्तेमाल करते हैं, घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे, आधा घंटा, 4 घंटे, तो आप अपने काविया को सीरियस पे यूज़ करें, गर्म होने के बाद सीरियस पे लगा लें। इससे क्या होगा, इससे आपका काविया बहुत ज़्यादा हीट नहीं होगा, क्योंकि हैंडल तक जो है काविया गर्म हो जाता है, ज़्यादा देर इस्तेमाल करो। आप इसे सीरियस पे लगा लें, इससे आपका काविया बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होगा और काविया जो है बहुत अच्छा रिज़ल्ट देगा और टाँके भी बहुत सही लगेंगे। दूसरी जो गुर की बात ये है कि आपने सोल्डर जो इस्तेमाल करना है, उसकी तार जो इस्तेमाल करनी है, वो बारीक इस्तेमाल करनी है। आपने सोल्डर हरगिज़ जो है मोटा इस्तेमाल नहीं करना है, कोशिश करें जितना भी बारीक सोल्डर हो वो इस्तेमाल करें, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। तो फ्रेंड, उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मैंने और भी इलेक्ट्रिक के मतलब बहुत सी वीडियो बनाई है जिसमें वॉशिंग मशीन, रूम कूलर, डिजिटल फ़ैन रिपेयर करने के तरीके बताए हैं और एसी-डीसी फ़ैन के बारे में मैंने बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि आप अपना पुराना ओल्ड सीलिंग फ़ैन को कैसे डीसी में तब्दील कर सकते हैं। सोलर पैनल के बारे में बहुत सी वीडियो मैंने बनाई हुई है, बिजली की बचत की, गैस की बचत की मैंने और बहुत सी वीडियो बनाई हुई है। तो फ्रेंड, मेरी आईडी का अभी विज़िट करें और मेरे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें। मेरा चैनल सब्सक्राइब करने का आपको गारंटी से फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड, इसके साथ अपने दोस्त, अपने भाई आसिफ सैन को इजाज़त दें। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।